चालाक शेरू टाइगर के 4 बच्चों को चुराकर भाग जाता है। बेचारी गाय का दूध भी चुरा लेता है और टाइगर के बच्चों को पिला देता है। वह उन सबको खिला पिलाकर तंदुरुस्त कर रहा था। पता है क्यों? क्योंकि उसकी लड़ाई थी कुछ गाय के झुंड से। तो जैसे ही शेरू के ऊपर हमला होता है, वो टाइगर के बच्चों को आगे कर देता है, जिससे सारी गाय डर कर भाग जाती है ना? बहुत ही चालाक शेरू दोस्तों।